Dear students of class 11th, today our topic is the price of flowers. You know it's an interesting story by Prabhat Kumar Mukhopadhyay. The characters in the story are narrator Mr. Gupta, widowed mother namely Mrs. Clifford, Frank her son, and Maggie her daughter. This is a story about a poor English family with a widowed mother named Mrs. Clifford, her son Frank working in India as a soldier, and her daughter Maggie, hardly 13 or 14 years of age. You know, the narrator is Mr. Gupta, who tells a lie to soothe Mrs. Clifford. Maggie gives the author, Mr. Gupta, the narrator, Mr. Gupta, a shilling to pay floral tribute to her brother in India, who was working in India as a soldier and died during his service. Dear students, this story is based on the theme love of a sister for her brother, or love of a mother for a son, or feeling of pathos, piety, or suffering. Dear students, let us know something about the author. You know, the author is Prabhat Kumar Mukhopadhyay, born in 1873 and died or passed away in 1932. He was born in Bengal. He graduated from Calcutta University in 1895 and left for England in 1901. He returned to India as a barrister at law, that means an advocate's degree. He was greatly inspired by Rabindranath Tagore. He became one of the foremost writers of short stories and novels. Dear students, let us start with the pre-reading. Who is the person you love the most? It is the mother. Are you ready to make any sacrifice for the person if required? Yes. Think of one sacrifice you would make to help your loved one. Time decides. Yes. Is it difficult to make sacrifice for people you love deeply? Yes, it is. Now, let us read the story. It was nearly 1 o'clock. I was feeling extremely hungry and went to a vegetarian restaurant. There were about 3 or 4 people in the room. I chose a corner table, seated myself, and opened the newspaper. It was nearly 1 o'clock. I was feeling extremely hungry. The author says it was about 1 o'clock. And I was feeling very, very hungry and went to a vegetarian restaurant. And I went to a vegetarian cafe. There were about 3 or 4 people in the room. There were 3 or 4 persons. I chose a corner table. I selected. I chose a corner table, seated myself. अपने आप को बिठाया and opened the newspaper or अखबार खोला. Yes, soon the waitress came
took my order and went away. Then I noticed that a young English girl of about 13 or 14 years was gazing at me. Her clothes betrayed her poverty. Her eyes were large and they had a sad expression. Yes, dear students, soon the waitress came. Soon the waitress or hostess came. Bera aurat jo aayi came to, took my order. उसने मेरा ऑर्डर लिया जो लिस्ट मैंने दिया खाने का एंड वेंट अवे और चली गई. देन आई नोटिस दैट ए यंग इंग्लिश गर्ल ऑफ अबाउट 13 और 14 इयर्स वाज गेजिंग एट मी. देन आई नोटिस मींस आई सॉ एंड दैट इंग्लिश यंग एक जवान अंग्रेज लड़की ऑफ अबाउट 13 और 14 इयर्स तकरीबन 13 या 14 साल की वॉज गेजिंग एट मी वॉज स्टेयरिंग एट मी वो गूर गूर से मुझको देख रही थी. Yes, dear student. Then I noticed that a young English girl of about 13 or 14 years was gazing at me. मैंने देखा एक जवान अंग्रेज लड़की मुश्किल से जिसकी उम्र थी 13 या 14 साल. हाँ, she was gazing at me. वो मुझे घूर घूर देख रही थी. She was staring at me. Her clothes betrayed her poverty. उसके कपड़े जो थे ये बिट्रेड BETRAYED बिट्रेड मीन्स दे शोवर्ड और रिफ्लेक्टेड SHOWED शोवर्ड और रिफ्लेक्टेड वो अक्कासी करते थे उसकी गुर्बत की हर पॉवर्टी उसकी गुर्बत की उसकी मुफलिसी की. हर आईज वर लार्ज उसकी आंखें बड़ी थी एंड दे हैड ए सैड एक्सप्रेशन और जो आंखें थी उनमें दे हैड ए सैड सैड मीन्स ग्लोमी एक्सप्रेशन मीन्स अपीयरेंस. हाँ दे रिफ्लेक्टेड दे प्रेजेंटेड ग्लोमी अपीयरेंस या वो गम की या मुफलिसी की या उदासी की कैफियत को की झलक पेश कर रहे थे. एज शी वॉज गोइंग Yes, dear student. As she was going out, I heard her asking the cashier in a low voice, "Is that gentleman Indian?" जैसे वो बाहर जा रही थी, मैंने सुना वो पूछ रही थी कैशियर को, खजान जी को, धीमी आवाज में, "Is that gentleman Indian?" क्या वो gentleman एक हिंदुस्तानी है? I think so. मैं ऐसा सोचता हूँ. The cashier answered. The cashier replied. The girl looked at me once more. लड़की ने मुझ पर देखा एक बार और. With a startled eye, with a puzzled, with surprised eye, here means mood, and went out और चली गई बाहर. Yes, dear students, it surprised me why, what was the matter? Her interest in me aroused my interest in her. When I had finished my lunch, I asked the waitress, do you know the girl who was sitting over there? It surprised me. Her looking at me once more surprised me. Why?
रीजन व्हाट वाज द मैटर, क्या बात थी, हर इंटरेस्ट इन मी, उसकी दिलचस्पी मुझ में, अराउज़ड माय इंटरेस्ट इन हर, अराउज़ड मींस क्रिएटेड एनहांस्ड, aroused, enhanced, created my interest in her, meri dilchaspi us ki taraf ya usme. When I had finished my lunch, ya maine apni lunch khatam ki thi, completed, I asked the waitress, maine is very aurat ko pucha, do you know the girl, kya tum janti ho us ladki ko, who was sitting over here, jo wahan baithi thi. Yes, dear student, no sir. She said, no sir, I noticed she has lunch here on Saturdays. I see. वो यहाँ लंच करती है सिर्फ सैटरडेज को. सैटरडे इज पे डे, सैटरडे तनख्वाह का दिन होता है. That is when she comes. उसी दिन वो आती है. Yes, dear students, I became more curious. Why had she inquired about me? Why was she a mysterious child? I kept thinking of her quirky, stricken, sad, anxious figure. Could I help her in any way? Yes, dear students. Yes, dear student. I became more curious. मैं ज़्यादा मुश्ताक बन गया. Interested, keen. Why had she inquired about me? उसने क्यों मेरे बारे में पूछा? Discover किया. Why was she a mysterious child? क्यों वो थी एक mysterious, एक मुखफी, एक पोशीदा, एक wonderful बच्ची. I kept thinking of her quirky, stricken, sad, anxious figure. मैंने जारी रखा उसका जो लुक था. Quirky, stricken means quirky, affected, or being a victim of quirky, गुरबत ज़दा, sad, उदास, anxious, fikirmand, figure हुआ person. Could I help her in any way? क्या मैं उसकी मदद कर सकता हूँ किसी तरह? The week passed. Saturday came again. I went to the same vegetarian restaurant. I went to the same vegetarian restaurant once more. As I entered, I saw her sitting at the same table as before. She was eating. I went up to her and took the chair opposite hers, saying, good afternoon, sir. She responded hesitantly by making one brief remark after another. I was able to start out a conversation. At last she asked, are you an Indian? Yes, dear students. The week passed. 7 days गुजर गए. हफ्ता गुजर गया. Saturday came again. Saturday फिर आ गई. I went to the same vegetarian restaurant once more. मैं एक बार फिर गया उसी रेस्टोरेंट में. As I entered, जूही में दाखिल हुआ. I saw her sitting at the same table as before. मैंने उसे देखा उसी टेबल पर बैठे हुए जैसे वो पहले बैठी थी. She was eating. She was having her lunch. I went to her, मैं उसके पास गया, and took the chair opposite hers, और कुर्सी लाई उसके मुखालिफ में. Dear students, you see here, hers, it has no comma. Hers means उसका, उस औरत का, उस लड़की का. Saying good afternoon, मैंने उसे कहा good afternoon. She responded,
Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. She responded hesitantly. She answered. Responded means answered. Hesitantly means with uncertainty. Hitkitate hoy. By making one brief remark after another. Ek mukhsar hint ya comment ya reference. देते हुए एक के बाद दूसरा आई वॉज एबल टू स्टार्ट ए कन्वर्सेशन आई वॉज एबल टू मैं इस लायक बना कि मैंने कन्वर्सेशन शुरू की बातचीत शुरू की कन्वर्सेशन मीन्स टॉक मुकालमा एट लास्ट शी आस्क्ड आखिरकार उसने पूछा आर यू एन इंडियन क्या तुम एक इंडियन हो क्या तुम एक हिंदुस्तानी हो Yes, dear students. My answer was yes. Excuse me. मुझे माफ करना. Are you a vegetarian? She wanted to know. क्या तुम एक vegetarian हो? Vegetarian is सब्जी खाने वाला. One who doesn't eat meat. She wanted to know. वो जानना चाहती थी. Why do you ask that? I questioned. तुम ऐसा क्यों पूछते हो? I have heard that most Indians are vegetarians. She said, मैंने सुना है बहुत सारे हिंदुस्तानी vegetarians होते हैं. It means they don't eat meat or animal products. Who told you that? I asked. मैंने पूछा किसने तुमको ये बताया? My brother is in India. He's a soldier. मेरे भाई हिंदुस्तान में हैं. वो एक soldier हैं, सिपाही हैं. Yes, dear students. I am not much of a vegetarian. मैं ज़्यादा vegetarian नहीं हूँ. I answered her question. मैंने उसके question का जवाब दिया. But I enjoy a vegetarian meal now and then. लेकिन मैं लुत्फ़ उठाता हूँ vegetarian meal का vegetarian खाने का. Now and then it is an adverb. It means often. I leaned. I learned that she lived with her old widowed mother in Lambeth. मैं जान गया कि वो रहती थी अपनी बूढ़ी बेवा माँ के साथ in Lambeth. Lambeth is a district in central London. Yes, Lambeth is the name of a district in central London. Do you hear from your brother? Do you hear from your brother? यानी क्या आप सुनते हो अपने भाई से? यानी it means, do you have a contact with your brother? We have not had a letter from him for a long time. My mother is very worried. People tell her that India is full of tigers and snakes and people get malaria and cholera. Is it true? She is afraid. Something has happened to him. Yes, dear students. We have not. Who said? The girl said, we have not had a letter from him for a long time. हमने चिट्ठी हासिल नहीं की है उससे बहुत देर से लंबी मुद्दत से. Dear students, please notice here. We have not had a letter here. Have is helping verb, but had second form of have. It is third form of have. It is a main verb. My mother is very worried. मेरी माँ बहुत फिक्रमंद है. She is troubled. She is uneasy. She is restless. People tell her that India is full of tigers and snakes and people get malaria and cholera.
पीपल जो हिंदुस्तान में है, लोग उसे बोलते हैं जो हिंदुस्तान में लोग, हिंदुस्तानी जो है, हिंदुस्तान जो है ये टाइगर स्नेक्स से भरा हुआ है और लोगों को मलेरिया और कॉलरा जैसी बीमारियां लगती हैं। इज इट ट्रू, क्या है सच है? शी इज अफ्रेड समथिंग हैज हैपेंड टू हिम, उसे डर है, उसे खौफ है कि भाई को, हियर हिम रेफर्स टू द सन, हाँ फ्रैंक, समथिंग हैज हैपेंड टू हिम, कुछ उसे कुछ हुआ है। नो आई स्माइल्ड, हाउ कुड पीपल लिव देयर इफ इट वायर ट्रू। हाँ, मैंने कहा नहीं, मैंने मुस्कुराया, फिर लोग कैसे वहां जिंदा रह सकते? द गर्ल साइड सॉफ्टली, मदर से शी वुड लाइक टू आस्क एन इंडियन अबाउट दिस थिंग इफ शी कैन फाइंड एन इंडियन। द गर्ल लुक्ड एट मी विथ प्लीडिंग आईज। द गर्ल साइड सॉफ्टली, लड़की ने आहिस्ता आहिस्ता, हाँ आह भर ली, सॉफ्टली मीन जेंटली, मदर सेज, माँ कहती है शी वुड लाइक टू आस्क एन इंडियन अबाउट दिस थिंग, वो पसंद करेगी किसी हिंदुस्तानी को पूछना इन बातों के बारे में, चीज़ों के बारे में। इफ शी कैन फाइंड एन इंडियन, अगर उसे कोई इंडियन मिल सके। द गर्ल लुक्ड एट मी विद प्लीडिंग आईज, लड़की ने मेरी जानिब देखा, मेरी तरफ देखा। विद प्लीडिंग आईज मीन्स अपीलिंग आईज, और इफ सम वन इज रिक्वेस्टिंग, हाँ, और द गर्ल लुक एट मी विथ इंटरेस्ट, विल यू इंट्रोड्यूस मी टू योर मदर सम टाइम, विल यू इंट्रोड्यूस मी टू योर मदर सम टाइम, वुड यू लाइक मी टू अकंपनी यू होम, आई कैन कम सम डे, यस, विल यू इंट्रोड्यूस मी टू योर मदर सम टाइम, क्या तुम मुझको इंट्रोड्यूस करोगे अपनी माँ के साथ? एंड उर्दू, क्या तुम मुतारिफ करोगे अपनी माँ को मुझसे किसी दिन? इंट्रोड्यूस मीन्स टू मेक एक्वेंटेड बाय फॉर्मल अनाउंसमेंट, मुतारिफ करना। वुड यू लाइक मी टू अकम्पनी यू होम, क्या तुम पसंद करोगे मेरे साथ चलना, हाँ चलना घर? आई कैन कम समडे, मैं किसी दिन आ सकता हूँ। यस डियर स्टूडेंट, द गर्ल्स आईज फिल्ड विद ग्रेटिट्यूड, थैंक यू एवर सो मच, शी सेड, इट इज सो काइंड ऑफ यू, कैन यू कम नाउ? विथ प्लेजर, लेट अस वॉक टू द बस स्टॉप, आई सेड, वुड यू माइंड वॉकिंग, शी आस्क्ड, नॉट एट ऑल, आई आंसर्ड, इफ इट इज नॉट डिफिकल्ट फॉर यू, नो आई वॉक होम एवरी डे, दिस गेव मी द अपॉर्चुनिटी ऑफ आस्किंग हर वायर शी वर्कड, वायर शी वर्कड, डू यू कम दिस वे ऑफन? यस शी आंसर्ड, आई वर्क एज अ टाइपिस्ट इन द सिविल सर्विसेज स्टोर्स, आई कम होम दिस वे एवरी आफ्टरनून, टुडे इज सैटरडे सो आई एम ऑफ अर्न। यस डियर स्टूडेंट, द गर्ल्स आईज फिल्ड विद ग्रेटिट्यूड, हाँ, द गर्ल्स आईज फिल्ड विद थैंक्स, यानी उसकी जो नजरें थी वो एहसान एहसानमंदी से भर गई, थैंक यू एवर सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, शी सेड, इट इज सो काइंड ऑफ यू, आपकी बड़ी मेहरबानी, कैन यू कम नाउ, क्या आप अब आ सकते हो? विद प्लेजर, आई सेड, विद प्लेजर, खुशी खुशी से, हैप्पीली, लेट अस वॉक टू द बस स्टॉप, आई सेड, मैंने कहा चलो हम चलते हैं बस स्टॉप तक, वुड यू माइंड वॉकिंग, शी ऑस्कर, हियर इट मीन्स, वुड यू नॉट डिसलाइक वॉकिंग, नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल, आई आंसर्ड, आई रिप्लाइड, इफ इट इज नॉट डिफिकल्ट फॉर यू, अगर आपके लिए मुश्किल नहीं है, तुम्हारे लिए मुश्किल, नो आई वॉक होम एवरी डे, वो बोली नहीं मैं रोज घर पैदल चलती हूँ, दिस गेव मी द अपॉर्चुनिटी ऑफ आस्किंग हर वायर शी वर्कड, इससे मुझे चांस मिला, अपॉर्चुनिटी मिला, टाइम मिला उसे पूछने का कि वो कहाँ काम करती है। डू यू कम दिस वे ऑफन, डू यू कम दिस वे ऑफ फ्रिक्वेंटली, क्या तुम अक्सर आती हो इस रास्ते? यस शी आंसर्ड, उसने जवाब दिया, हाँ आई वर्क एज अ टाइपिस्ट इन द सिविल सर्विस स्टोर,
मैं बस एक टाइपिस्ट एक टाइपराइटर के काम करती हूँ सर्विस सिविल सर्विस स्टोर्स में। आई कम होम दिस वे एवरी आफ्टरनून, मैं घर आती हूँ इसी रास्ते हर आफ्टरनून पर। टुडे इज़ अ सैटरडे, आज सैटरडे है सो आई एम ऑफ अर्ली, इसलिए मुझे छुट्टी मिल गई सवेरे। लेट अस वॉक अलॉन्ग द एम्बैंकमेंट, इट विल एम्बैंकमेंट इट विल बी लेस क्राउडेड देन द स्ट्रैंड, आई सेड एंड टेकिंग हर बाय द आर्म गाइडेड हर केयरफुली अक्रॉस द स्ट्रीट नोन एज द एम्बैंकमेंट रनस अलॉन्ग द नॉर्थ शोर ऑफ थेम्स। डू यू यूजुअली गो दिस वे, आई आस्क्ड एज वी मेड आवर वे अलॉन्ग इट। नो, इट इज लेस क्राउडेड, इट इज ट्रू, बट द पीपल आर डर्टियर। आई गो होम बाय द ट्रेन एंड व्हाइट हॉल। यस डियर स्टूडेंट्स, यस डियर स्टूडेंट्स, लेट अस वॉक अलोंग द एम्बैंकमेंट, चलो हम चलते हैं कहाँ से, एम्बैंकमेंट से। एम्बैंकमेंट इट्स अ लॉन्ग बैंक ऑफ एम्बैंकमेंट मीन्स अ लॉन्ग बैंक और माउंट फॉर कन्फाइनिंग ए रिवर। हाँ, दरिया के किनारे जो रास्ता था वहीं से जाएंगे। इट विल बी लेस क्राउडेड, ये कम भीड़ भाड़ वाला होगा देन द ट्रेन। ट्रेन इज ऑल्सो नेम ऑफ रोड, आई सेड, मैंने कहा, एंड टेकिंग हर बाय आर्म उसको आगे ले उसकी बाजू पकड़ कर आगे ले गया। गाइडेड हर केयरफुली अक्रॉस द स्ट्रीट, उसकी गाइडेंस की अक्रॉस द स्ट्रीट, स्ट्रीट के साथ साथ, हाँ, स्ट्रीट नून है, इस स्ट्रीट का नाम था स्ट्रीट नून एज एम्बैंकमेंट। हाँ, जो स्ट्रीट है उसका नाम है एम्बैंकमेंट। रनस अलोंग द नॉर्थ शोर ऑफ द थेम्स, ये साथ साथ चलती है किसकी, थेम्स इज नेम ऑफ ए रिवर, ये दरिया का नाम है। डू यूजुअली गो दिस वे, आई आस्क एज वी मेड आवर वे अलोंग इट, यूं हम इसके साथ साथ चले तो मैंने उसको कहा, क्या तुम आम तो इसी रास्ते जाते हो। नो, इट इज लेस क्राउडेड, नहीं ये कम भीड़ वाला होता है। इट इज ट्रू, ये सच है, बट द पीपल आर डर्टियर, लेकिन लोग गंदे हैं, डर्टी डर्टियर डर्टियस। आई गो होम बाय ट्रेन, जो ट्रेन वाला रास्ता है मैं वहीं से जाती हूँ। एंड व्हाइट हॉल, और जो व्हाइट हॉल ये एक व्हाइट स्ट्रीट है, हाँ वहीं से मैं जाती हूँ। दिस पोअर अनसोफिस्टिकेटेड गर्ल हैड डिफीटेड मी, आई एडमिटेड इट। दिस वॉज नॉट द फर्स्ट टाइम द इंग्लिश सेंस ऑफ ब्यूटी हैड डिसआर्म्ड मी। वी क्रॉस्ड वेस्टमिंस्टर ब्रिज, मिस्टर ब्रिज एंड अराइव्ड इन यस डियर स्टूडेंट्स, यस स्टूडेंट, दिस पुअर अनसोफिस्टिकेटेड गर्ल हैज डिफीटेड मी। यस दिस पुअर, ये बेचारी अनसोफिस्टिकेटेड मीन सिंपल इनोसेंट गर्ल हैज डिफीटेड मी, हैज बीटन मी, आई एडमिटेड इट, आई एक्सेप्टेड इट। दिस वॉज द नॉट द फर्स्ट टाइम द इंग्लिश सेंस ऑफ ब्यूटी हैड डिसऑर्मड, ये पहला मौका नहीं था, फर्स्ट टाइम, कि जो अंग्रेजों का जमालियाती शूर है, खूबसूरती का जो अंदाज है डिसऑर्मड मी, उसने मुझे डिप्राइव किया है, मेड मी हेल्पलेस, कि उसने मुझे बेसहारा बेबस कर दिया। यस डियर स्टूडेंट्स, वी क्रॉस वेस्टमिंस्टर ब्रिज, हमने पार किया वेस्टमिंस्टर ब्रिज को एंड
होट। ये गरीबों का पड़ोस है, यानी यहाँ की आबादी जो है वो गरीब है। शैल आई कॉल यू मिस क्लिफोर्ड और एलिस? क्या मैं तुमको बोलूँ मिस क्लिफोर्ड और एलिस? आई एम नॉट ग्रोन अप येट, शी सेड। आई एम नॉट ग्रोन अप, मैं अभी बालिग नहीं हूँ। यू मे कॉल मी व्हाट यू लाइक, तुम मुझे कह सकते हो जो तुम पसंद करोगे। आई एम यूजुअली कॉल्ड मैगी, मुझे आमतौर मैगी बोलते हैं। शी लाफ्ड, वो हंसी। वाई बाय योर सेकंड नेम इंस्टेड ऑफ योर फर्स्ट? हाँ, तुम्हारा जो पहला नाम है उसके बजाय दूसरे नाम से क्यों? आई आस्क्ड एज वी पुश्ड थ्रू द क्राउड ऑफ इल ड्रेस्ड पीपल। मैंने पूछा जब हम चले, जो भीड़ थी, इल ड्रेस्ड, पुअर ड्रेस्ड पीपल, उनकी भीड़ में से हम चले। मैंने उसे पूछा, आपको दूसरे नाम से आमतौर क्यों पुकारते हैं? यस डियर स्टूडेंट्स, माई मदर्स फर्स्ट नेम इज ऑल्सो एलिस, सो माई फादर कॉल्ड मी बाई माई सेकंड नेम, मेकिंग इट माई निक नेम। मेरी मेरी माँ जो है उसका पहला नाम जो है वो भी एलिस है, इसलिए मेरे बाप वो मुझे पुकारते दूसरे नाम से। उसने मुझे मेरा ये निक नेम यानी मेरा उर्फ या कोड बनाया था। डिड योर फादर कॉल यू मैगी और मैक्सी? क्या तुम्हारे बाप तुमको पुकारते थे मैगी और मैक्सी? When he was very affectionate, he called me Maxie. How did you know? When he was very loving, kind, शफ़क़त से मुझे बोलते थे मैक्सी। But how did you know? तुम कैसे जानते हो? Yes, yes, I answered. मैंने जवाब दिया, हाँ, pretending to sound mysterious. Making believe. यानी मैंने बहाना बनाया कि मैं साउंड मीन्स अपीयर, कि मैं दिखूँ। कैसे डिफिकल्ट, मिस्टीरियस मीन्स डिफिकल्ट अंडरस्टैंड। वाई आर इंडियंस यू नो? वी आर इंडियंस यू नो, मैंने कहा हम इंडियंस हैं। वी नो अबाउट द फ्यूचर एंड ऑल काइंड ऑफ मैजिक, हम फ्यूचर के बारे में भी जानते हैं, तमाम किस्म का जो है मैजिक उसके बारे में। दैट इज वट आई हैव हर्ड, शी सेड, वो लड़की बोली, यही मैंने सुना है। आई हैव हर्ड दैट देयर आर मेनी पीपल इन इंडिया हु हैव मैजिकल पावर्स। मैंने सुना है हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग हैं जिनको जादुई ताकत है, जो जादू जानते हैं। दे आर कॉल्ड योगीज, हाँ, उनको योगी या जोगी बोलते हैं। बट यू आर नॉट ए योगी, तुम एक योगी नहीं हो। हाउ डू यू नो दैट आई एम नॉट ए योगी? मैगी मैगी, तुम कैसे जानते मैं योगी नहीं हूँ? योगीज डोंट ईट मीट, योगीज गोश्त नहीं खाते। इज दैट वाई यू आस्क्ड मी वेदर आई एम ए वेजिटेरियन? क्या इसलिए है कि तुमने मुझे पूछा कि इफ यू आर ए वेजिटेरियन, कि अगर तुम एक वेजिटेरियन? शी स्माइल्ड विदाउट आंसरिंग, वो मुस्कुराई जवाब देने के बगैर, जवाब देने के बगैर। इट मीन्स हर साइलेंस वॉज द आंसर।